हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। फ्रेंड्स यहाँ पर ओ डब्ल्यू एंड ओ यू दो साउंड्स हैं। इन दोनों में एक खास बात यह है कि दोनों के ही जो प्रोनाउंसिएशन है वो सेम है। जैसे कि ओ डब्ल्यू को हम आओ इस तरह से प्रोनाउंस करेंगे, आओ, और ओ यू को भी हम इसी तरह से प्रोनाउंस करेंगे, आओ। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर दो अलग अलग वर्ड्स हैं, स्पेलिंग्स हैं, लेकिन साउंड एक ही है। अगर आपको कहीं पर भी इस तरह के साउंड दिखे, इस तरह के लेटर्स दिखें, तो आपको साउंड क्या करना है, आओ। ओ यू पर भी आपको आओ साउंड करना है और ओ डब्ल्यू पर भी आओ साउंड करना है। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल होगा ओ डब्ल्यू के लिए, सी ओ डब्ल्यू, क आओ काउ, सी क आओ काउ, ये क है और ये आओ, काउ। अगला है ओ डब्ल्यू एल, ओ डब्ल्यू एल का आउल, आओ एल का ल, तो आओ एल ल, आओ, और ये ल। अगला है जी ओ डब्ल्यू एन, ग आउन गाउन, ग आओ न गाउन, जी का ग और ये आओ और ये न, आउन, ग आउन गाउन। अगला है ब्र आउन ब्राउन, बी आर ब्र, ओ डब्ल्यू आउ एन न, ब्राउन। अगला है क्लाउन, सी एल क्ल, ओ डब्ल्यू आउ एन का न, क्ल आउन क्लाउन। आखिरी हमारा लास्ट होगा सी आर क्र, ओ डब्ल्यू आउ एन का न, क्र आउन क्राउन, क्र आउन क्राउन। काउ, आउल, गाउन, ब्राउन, क्लाउन एंड क्राउन। तो फ्रेंड्स हमने ये साउंड देख लिया। अब देखते हैं ओ यू आओ साउंड के बारे में। आओ में एच ह, ओ यू आओ, एस ई स, ह आओ स, हाउस। इसको हम स्प्लिट करके पढ़ेंगे तो आसानी होगी, ह आओ स, हाउस। अगला है एम, एम का साउंड होगा म, ओ यू आओ एस ई स। यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने की है कि एंड में ई आए तो वो साइलेंट होता है, हमें उसे प्रोनाउंस नहीं करना होता है। हमने ये पिछले लेसन में सीखा है। तो फ्रेंड्स अगला साउंड है बी एल, ब्ल, ब्ल, ओ यू आओ एस ई ज, ब्लाउज, ब्लाउज। अगला है सी एल क्ल, ओ यू आउ ड, क्लाउड, क्ल आउड क्लाउड। अगला है एम, म, ओ यू आउथ, म आउथ माउथ, ओ यू आउ। अगला है क, ओ यू एन टी, आउंट, क आउंट काउंट। और आखिरी साउंड हमारा है जी आर ग्र, ग्र आउंड ग्राउंड, ग्र आउंड ग्राउंड। एग्जाम्पल देख लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल जो है वो है ब्र आउन ब्राउन, आउल एंड ग्राउंड, अ ब्राउन आउल इन ग्राउंड, अ ब्राउन आउल इन ग्राउंड। सेकेंड एग्जाम्पल है क्लाउन एंड हाउस, अ क्लाउन इन अ हाउस, अ क्लाउन इन अ हाउस। थर्ड एग्जाम्पल है काउंट एंड गाउन, count the gown, count the gown. Fourth example है clown and crown, a clown crown, a clown crown. Fifth example है mouse and house, a mouse in a house, a mouse in a house. तो फ्रेंड्स हमने एग्जाम्पल भी कंप्लीट कर लिया है। आज हमने सीखा दो साउंड ओ डब्ल्यू एंड ओ यू के फोनिक साउंड के बारे में। ओ डब्ल्यू एंड ओ यू दोनों के ही साउंड प्रोनाउंसिएशन सेम होंगे, स्पेलिंग्स अलग होंगी। हमने इसमें देखा आओ साउंड, ओ डब्ल्यू का साउंड जो होगा आओ, काउ, आउल, गाउन, ब्राउन, क्लाउन एंड क्राउन। एंड ओ यू आओ साउंड में हमने देखा हाउस, माउस, ब्लाउज, क्लाउड, माउथ, काउंट एंड ग्राउंड, और हमने एग्जाम्पल्स को देखा। तो फ्रेंड्स आज का लेसन यही खत्म होता है। मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।
इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे।